मेहनत के आगे किस्मत की इतनी औकात नहीं कि वो तुम्हारे सपने पूरे ना होने दे। हर कामयाबी पर तुम्हारा नाम होगा, हर कदम पर तुमको सलाम होगा। डटकर मुश्किलों का सामना करना है दोस्त, एक दिन वक्त भी तुम्हारा गुलाम होगा। कोई तेरे साथ नहीं तो भी गम न कर, क्योंकि इस दुनिया में तेरी हिम्मत से बढ़कर कोई हम सफर नहीं होगा। मेहनत से एक दिन शोर होगा, याद रखना एक दिन अपना भी दौर होगा।